हेलो दोस्तों, स्कूबी ने अपना फ्लैट त्याग दिया है। अब मेरे फ्लैट में ये शिफ्ट हो गई है और देखिए मैं जा रही हूँ, मैं इसको बुला रही हूँ और आ नहीं रही है ये। चल बेटा, यहीं रहना है तुमको? हाँ, वो देखो बड़ी भी बेचारा नीचे से झांक रहा है। हाँ स्कूबी, चलो नीचे चलो। हाँ बड़ी, इतना प्यार हो गया है तुमको बड़ी से, दोनों लोग जुदा नहीं होना चाहते हैं। हाँ बेटा, ठीक है, किसी पे भौंकना नहीं, ठीक है? सो जाओ, ठीक है? शाम को आती हूँ, फिर हम दोनों बच्चों को मिलती हूँ, ठीक है? बाय।